मैं हूँ आका का अदना सा सना खां अली रज़ा सोहरवर्दी। मैं इस वक्त मौजूद हूँ JM स्टूडियो में। मरी में होने वाले साने की वजह से सिर्फ मैं ही नहीं, पूरी इंसानियत उनके दुख में मुब्तला है। इस सानिया में वफात पाने वाले नवीद मलिक और उनकी फैमिली तलगांग के गांव दुदयाल से थे, जिनका ताल्लुक अवान कबीले से था। वो इस्लामाबाद पुलिस में कोहिसार थाना में ASI के ओहदे पर तैनात थे। अल्लाह पाक मरहूमीन की बख्शिश फरमाए और उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। नवीद मलिक, उनकी फैमिली और दीगर मरहूमीन की याद में चंद अशार पेश कर रहा हूँ। जान मंगे ते देर न करिए, ओ अगे यार सजन दे, आशिक ते शहीद मोहम्मद नहीं मोहताज कफन दे। मां मरे ते मां पे मुक दे, ते प्यो मरे घर वेला, शाला मरण ना वीर किसे दे, उजड़ जांदा जे मेला। बाप मरे सर नंगा होवे, वीर मरे कंड खाली, मामा बाज मोहम्मद बख्शा कौन करे रखवाली। दीगर टली ते शामा पैया, ते लोक करानू आए, ओ नी आए यार मोहम्मद, जेड़े आप हथी दफनाए। सुखा दे विच वसदे लोको, मेरा रल मिल दर्द वंडाओ, किते टुर गए मेरे दिल दे जानी, हो मैनू नाई दस जाओ। आना है या नहीं आना, ओ मैनू रब नावे दस जाओ। ओ सरदार अजे ओ दूर नहीं निकले, ओ बस लगदा है मोड़ लिया।